तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रमन कुमार, आप देख रहे हैं फ्रेंड्स.ड्रैगन चैनल। तो आप सबको मेरे चैनल में स्वागत है। तो गाइस मैं आज आप सबको एक प्रोडक्ट कंपनी का अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। तो गाइस का उसमें जो कीबोर्ड है उससे जो कुछ नहीं हो सकता है, मैं आज अनबॉक्सिंग करके ही दिखाता हूँ। तो गाइस ये है प्रोडक्ट कंपनी, देखिए यहाँ पे लिखा है प्रोडक्ट कंपनी। तो गाइस यहाँ पे चेक और इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। अच्छा काम किया गया है इस पे। तो गाइस आप सब इस कंपनी के ऊपर एक बार देख सकते हैं, जो काफ़ी बढ़िया है, मजबूती के साथ बनाया गया है। कुछ नहीं हो रहा। तो थैंक यू। तो गाइस यहाँ पे आप वीडियो ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सब बने रहिए मेरे चैनल में, और जो आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब